Hello, Bachcha Party. Welcome to SSP, the finest and easiest way to learn the concept of the channel, where you can feel the subject and then you realize that you are an ishq mohabbat with the subject. Stay tuned and watch this video till then, because again, we are going to see the very important part of the chapter, and this is all about what will happen to the dipole when it is placed in external electric field. Well, we are going to start the class, but before I start my class, I think hame previous lectures ko recall kar lena chahiye. This is the best way to learn something new in physics. जब भी आप कुछ नया सीखो तो आपको ये पता होना चाहिए कि हमने प्रीवियसली क्या सीखा था, एंड ये आपको बहुत हेल्प करेगा कोई भी टॉपिक को रिवाइज करने में, कोई भी चैप्टर को रिवाइज अच्छे से करने में. सो बच्चा, प्रीवियसली हम लोग देख रहे थे एप्लीकेशन ऑफ गॉस लॉ. सो मेनी इक्वेशन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड, लाइक स्फेरिकल सेल के इनसाइड आउटसाइड, फिर एक इन्फिनिट लेंथ का वायर था उसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड विद द हेल्प ऑफ गॉस लॉ. एंड साथ ही साथ हमने ये देखा कि इफ़ वी हैव अ लॉन्ग charged sheet or plate, then what will be the electric field equation. ये already हम लोगों ने cover कर लिया है. फिर Coulomb's law पर बहुत सारे topic देखे. फिर हम लोगों ने charge distribution का एक video lecture देखा था, जिसके अंदर हम लोगों ने बहुत सारे question भी solve किए थे. ये almost chapter का ending portion है, and I hope कि you are enjoying my video lectures, and thank you so much for all the love and support. Let's begin the class. बच्चा लोग, so यहाँ पर situation ये है कि we have a parallel, I can say the parallel uniform electric field lines, uniform electric field lines and non-uniform electric field lines. First of all, we'll discuss on it. Okay, what is the difference between uniform electric field lines and non-uniform electric field lines? Say for example, ये जो है ना, ये आप जो देख रहे हैं finger, ये electric field lines है. अगर ये electric field lines एक दूसरे से equal distance पर है, उनके बीच का जो gap है वो same distance पर है, and both all are parallel to each other, then this field lines will set to be the uniform electric field lines. But अगर ये randomly है, मतलब एक ऐसे जा रही है, एक ऐसे जा रही है, एक ऐसे चली जा रही है, एक ऐसे जा रही है, so this is not a uniform electric field lines, but this is set to be what? Non-uniform electric field lines. खैर, हमारा जो topic है उसमें ये है कि हमें यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस के अंदर एक डाइपोल को रखना है, एंड देन वी हैव टू फोकस ऑन इट कि व्हाट विल हैपन टू दिस डाइपोल व्हेन वी आर प्लेसिंग इनटू द एक्सटर्नल यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस. वेल, हियर वी हैव अ डायग्राम. ये देखिए, आप देख सकते हैं कि ऑल दिस फील्ड लाइन्स आर पैरेलल टू ईच अदर, राइट बच्चा पार्टी, एंड दे आर इक्विडिस्टेंट फ्रॉम ईच अदर. सभी के बीच का जो गैप है वो भी सेम डिस्टेंस पर है. Or we are placing a dipole, you know that about the dipole, one is positive charge, another is negative charge. You can say two unlike charges placed at a proper distance. Aur iske beech ka jo total distance hota hai, here we can represent with 2a, right? To ye distance ho gaya, plus q or minus q ke beech ka distance. From the diagram it is clear that this dipole is making an angle theta with this horizontal line of the electric field lines. मीन्स वॉट बच्चा पार्टी, कि ये जो एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स है इसके अंदर ये जो डाइपोल है बच्चा लोग, वो थीटा जितने एंगल पर सिचुएटेड है. खैर, थीटा कुछ भी हो सकता है, बट वी हैव टू डिराइव द इक्वेशन, दैट्स वाई वी आर टेकिंग थीटा एंगल. इट कैन बी एनी एंगल, राइट. अब थियरी यहाँ से स्टार्ट हो जाती है कि वॉट विल हैपन टू द चार्ज वन इट इज प्लेस्ड इन एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड. वीडियो लेक्चर देखा होगा जैसे मैंने आपको हमेशा ये कहा है कि जब भी आप इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में सोचो ना, तो ऑलवेज रिमेंबर वन थिंग, that electric field is a kind of भाई लोगों का इलाका, right? So what will happen when another भाई comes into the इलाका of another भाई, that भाई will create some force, वो उसके ऊपर force लगाता है. वो the equation F equals to Q into E. That means what बच्चा लोग, कि this charge is in the external electric field, that's why this charge will experience the force. And here we can write, यहाँ से हम start करते हैं theory को लिखना, force on plus Q charge. तो अगर हम बच्चा लोग प्लस क्यू चार्ज पे फोर्स निकालें, तो उसके लिए इक्वेशन क्या होगा? ये रहा हमारा इक्वेशन, E इज इक्वल टू एफ डिवाइडेड बाई क्यू. इसीलिए जो F होगा वो हो जाएगा Q इंटू E, राइट. इन अ सेम वे वी कैन फाइंड फोर्स ऑन माइनस क्यू चार्ज, फोर्स ऑन माइनस क्यू चार्ज, अगेन द सेम इक्वेशन, बट नाउ F इज इक्वल टू माइनस क्यू इंटू E. वेयर विल बी द डायरेक्शन ऑफ दिस फोर्सेस? ये इस पे पॉजिटिव पे फोर्स कहाँ होगा, नेगेटिव पे फोर्स कहाँ होगा? तो ये पॉजिटिव चार्ज है, इसलिए इस पे जो फोर्स लगेगा वो हमारा पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में लग जाएगा, बिकॉज पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है. तो Q इंटू E, बट ये जो नेगेटिव वाला बच्चा लोग है, इस पर जो फोर्स लगेगा वो इस डायरेक्शन में लगेगा, दैट इज माइनस Q इंटू E. नाउ वन थिंग इज क्लियर, कि इफ आई टेक द सम ऑफ दिस टू फोर्सेस,
यानी अगर मैं कहूँ कि बच्चा यहाँ पे नेट फोर्स कितना है, तो आप कहोगे कि सर क्या मजाक है, एफ नेट फोर्स तो साफ साफ दिख रहा है कि एफ वन प्लस एफ टू आपको करना होगा, तो एक आपका पॉजिटिव क्यू ई, दूसरा आपका नेगेटिव क्यू ई, यानी आंसर इज भजिया, भजिया इन द सेंस जीरो, मेरे भाषा में लैंग्वेज में भजिया को जीरो समझिए, जब भी भजिया बोलो तो समझ जाइए कुछ भी नहीं। सो यार एफ नेट इज जीरो, ओके। इफ द एक्सटर्नल फोर्स और द एक्सटर्नल नेट फोर्स ऑन द बॉडी इज जीरो, विल दैट बॉडी मूव? अपने आप से सवाल करिए, क्या किसी भी बॉडी पे अगर नेट फोर्स जीरो लगता है तो क्या वो बॉडी मूव करती है? आपका आंसर आएगा नहीं, क्योंकि जब तक आप बॉडी पे फोर्स लगाते हो बॉडी मूव करती है, बट अगर नेट फोर्स जीरो है द बॉडी विल नॉट मूव। अगर दो गेंडे मुझे यहाँ से खींच रहे, एक गेंडा 100 न्यूटन से और दूसरा गेंडा 100 न्यूटन से, तो मैं कहीं भी नहीं जाऊँगा। हाँ, इतनी ताकत मुझ में होनी चाहिए कि गेंडा खींच रहा है तो मैं इतना टफ हूँ, अदरवाइज गेंडा उखाड़ के मेरे को ले जाएगा, फिर मैं तो कुछ कर ही नहीं पाऊँगा, राइट? बट यहाँ पे सिचुएशन क्या है कि दोनों तरफ से अगर सेम फोर्स लग रहा है तो नेट फोर्स जीरो होगा, और अगर नेट फोर्स जीरो होगा दैट मीन्स देर विल बी नो मोशन। ये मोशन आपका क्या हुआ, लीनियर मोशन नहीं होगा। दैट मीन्स ये डाइपोल उई ऐसे नहीं चल सकता। उई इन द सेंस इज अ काइंड ऑफ एनर्जी। जब भी आप लोगों को लाइफ में प्रॉब्लम हो तो हमेशा करिए उई, ठीक है? मतलब ये हम कह सकते हैं कि दिस इज इन अ लीनियर इक्विलिब्रियम, ये लीनियर इक्विलिब्रियम में है, कोई भी मोशन नहीं होगा लाइन में, स्ट्रेट लाइन मोशन इसके अंदर नहीं पॉसिबल है। क्यों नहीं पॉसिबल है? क्योंकि नेट फोर्स क्या हो गया, जीरो। ओके बच्चा, अब लीनियर इक्विलिब्रियम तो जीरो हो गया, बट क्या बॉडी रोटेशनल इक्विलिब्रियम में भी है? द क्वेश्चन शुड बी अराइज इन आवर माइंड कि व्हाट इज द परफेक्ट मीनिंग ऑफ रोटेशनल इक्विलिब्रियम। फॉर एग्जाम्पल, मेरे पास ये एस एल अरोरा की एक बुक है, अगर मैं इस पे यहाँ से एक फोर्स लगाऊं 10 न्यूटन का, और ठीक इसके इस वाले सरफेस पे भी 10 न्यूटन का फोर्स लगाऊं, और वो भी नीचे की तरफ, तो आपको नहीं लगता बच्चा कि ये वाला जो फोर्स है ऐसे ऊपर की तरफ, ये वाला नीचे की तरफ स्लो मोशन में ले जा रहा हूँ? इमेजिन करिए, देखो ये तो मुड़ गया वापस, इस पे नीचे की तरफ, इस पे ऊपर की तरफ, इस चीज़ को क्या बोलते हैं, इस चीज़ को कहते हैं टॉर्क। व्हेन टू इक्वल फोर्सेस इन द अपोजिट डायरेक्शन पैरेलल टू ईच अदर, दे ऑलवेज फॉर्म्स अ कपल, दैट इज अ काइंड ऑफ टॉर्क। कि कभी भी कोई भी बॉडी पे दो फोर्स लगे अपोजिट डायरेक्शन में जो कि नॉन कोलिनियर हो, नॉन कोलिनियर का मतलब हुआ कि एक यहां लग रहा है तो दूसरा उसे कुछ डिस्टेंस पे लगे, एक दूसरे के पैरेलल रहे बट कुछ डिस्टेंस पे रहे, एक लाइन पे नहीं होने चाहिए, अदरवाइज फिर नेट फोर्स जीरो हो जाएगा। तो इस चीज को हम क्या कहते हैं बच्चा लोग, कपल। एंड बेसिकली कपल होता क्या है, तो दो फोर्स से दो टॉर्क आता है, टॉर्क का सम ही होता है कपल। अच्छा, तो इसका मतलब क्या यहाँ पे कपल लगने की संभावना है? बिल्कुल है, क्योंकि अगर आप बहुत ध्यान से देखोगे तो ये बॉडी हो गई, इस पे एक फोर्स इधर लग रहा है और एक फोर्स इधर लग रहा है, सो दिस विल रोटेट लाइक दिस, है ना बच्चा लोग, ये ऐसे रोटेट करता होगा, यानी कि एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर दिस डाइपोल विल मूव इन अ रोटेशनल वे, बट दिस विल नॉट मूव इन अ लीनियर वे। ऐसे नहीं चल सकता, ऐसे नहीं चल सकता, बट इट विल रोटेट। एंड वॉट इज द रीजन बिहाइंड दिस रोटेशन, इज अ कपल, टॉर्क, कॉम्बिनेशन ऑफ टॉर्क विच इज फॉर्मिंग बिकॉज ऑफ दिस टू फोर्सेस, राइट? सो अब हमारा नेक्स्ट स्टेप ये होगा कि हम टॉर्क फाइंड करके दोनों टॉर्क को प्लस करेंगे और फिर उसका इक्वेशन लेके आएंगे, तो हमारा टॉपिक आज का सफल हो जाएगा, टॉर्क इन द एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड, लेट्स फाइंड आउट। चलिए आइए देखिए, तो बच्चा लोग टॉर्क पे चलते हैं, तो हम लिखेंगे यहाँ पे टॉर्क ऑन प्लस क्यू चार्ज, प्लस क्यू चार्ज पे लगने वाला टॉर्क। तो टॉर्क का फॉर्मूला होता है बेसिक, आप 11th क्लास में पढ़े होंगे, टॉर्क इज इक्वल टू आर क्रॉस एफ, ठीक है? तो हमने यहाँ पे टॉर्क वन कर दिया, आर वन क्रॉस एफ वन, और फिर ये आर वन का मतलब क्या होगा कि जो ओरिजिन है जिसके अबाउट में ये घूमेगा, तो हम ऐसा मानते हैं कि इस पॉइंट के अबाउट ये घूम रहा है, तो ये आपके लिए ए, और ओरिजिन होने की वजह से ये आपके लिए माइनस ए। तो टॉर्क का इक्वेशन है आर क्रॉस एफ, पोजिशन वैक्टर, तो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस ये हम ए मान लेते हैं इसको, और फिर फोर्स जो है वो आपका Q into E है, तो ये टॉर्क वन हो गया। नाउ विल राइट टॉर्क ऑन नेगेटिव चार्ज,
तो नेगेटिव चार्ज पे जो टॉर्क होगा वो होगा आपका R2 क्रॉस F2 इज इक्वल टू, अब देखिए ये डिस्टेंस, माइनस A क्रॉस माइनस QE. ओके, सो हियर वी हैव टॉर्क 2 एंड टॉर्क 1. इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो A क्रॉस में QE, राइट. नेट टॉर्क कितना हुआ, तो हम यहाँ लिखते हैं टॉर्क नेट इज इक्वल टू टॉर्क 1 प्लस टॉर्क 2. तो बच्चा लोग ये हो जाएगा A क्रॉस में QE प्लस अगेन वी हैव A क्रॉस QE, दो बार है इसलिए ये हो गया 2 A क्रॉस QE. वी ऑल नो कि क्रॉस इज वेक्टर प्रोडक्ट, और अगर हम क्रॉस को हटाते हैं तो हमारा आंसर होता है 2 A QE और साथ में साइन थीटा, ये टॉर्क नेट आया. एक और चीज़ जो हम पहले से पढ़ चुके हैं, सी दिस, Q और 2A, एनी चार्ज एंड द डिस्टेंस बिटवीन देम, चार्ज कोई भी और उसके बीच का डिस्टेंस, हम इसको क्या बोलते हैं, डाइपोल मोमेंट. यानी टॉर्क नेट का इक्वेशन बनता है पी ई साइन थीटा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इक्वेशन. और आप इसे ऐसा भी लिख सकते हैं, टॉर्क इज इक्वल टू पी क्रॉस में ई, वेक्टर फॉर्म में. तो ये इक्वेशन आपको बहुत बहुत अच्छे तरीके से याद रखना है, एंड यू शुड कीप दिस इक्वेशन इन योर मन मंदिर लाइफ टाइम तक, जब तक जीवित है तब तक आपको याद रखना है साइंस के साथ जुड़े हो तो. टॉर्क इज इक्वल टू पी क्रॉस ई. जब भी आप एक डाइपोल को एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में रखोगे तो हमेशा उसके ऊपर टॉर्क लगेगा और ये उसका इक्वेशन होगा. बहुत सारे एमसीक्यूज बन जाते हैं बच्चा लोग, खुद ही इमेजिन करिए कि अगर इस पे कोई ऐसी सिचुएशन होती कि ये वाला हमारा जो डाइपोल है अगर वो ऐसे होता पैरेलल टू दिस इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस तो थीटा ज़ीरो होता, और अगर थीटा ज़ीरो होगा तो साइन ज़ीरो की वैल्यू ज़ीरो, तो टॉर्क विल बी ज़ीरो. दैट मीन्स यहाँ पर हम लिख सकते हैं पहला केस, केस वन, ऐसे ये छोटा छोटा नोट हो गया कि थीटा बराबर ज़ीरो, पैरेलल है हमारा टॉर्क, सॉरी डाइपोल मोमेंट इज पैरेलल टू दिस इलेक्ट्रिक फील्ड, तो उस टाइम पर टॉर्क भी क्या होगा, ज़ीरो. अब आप खुद ही सोचिए केस टू, अगर हमारे लिए ये परपेंडिकुलर है, ये कुछ इस तरह से है बच्चा लोग, सो थीटा विल बी 90 डिग्री, और अगर थीटा 90 होगा तो टॉर्क आएगा आपका पी ई. केस थ्री भी पॉसिबल है, बिल्कुल पॉसिबल है, एंड केस थ्री विल बी वॉट, कि अगर हम ये पॉजिटिव चार्ज वाले डाइपोल पोजिशन को, नेगेटिव चार्ज वाले पोजिशन को ऐसे पकड़ के कुछ इस तरह से रख दे, ऐसे, तो इलेक्ट्रिक फील्ड इधर जा रही है और ये पोजिशन ऐसे हो गया तो थीटा कितना हो गया, 180. सो थीटा इज इक्वल टू 180, नाउ द टॉर्क इज इक्वल टू व्हाट, पी ई साइन 180, उसकी वैल्यू माइनस में आ जाएगी क्योंकि साइन 180 की वैल्यू क्या होती है, माइनस. सो इट्स ऑल अबाउट टॉर्क. तो ये हमने पढ़ लिया. छोटी छोटी बातें याद रखिए, डाइपोल को अगर एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में रखते हैं तो लीनियर इक्विलिब्रियम में होता है, बट रोटेशनल इक्विलिब्रियम में नहीं होता, बिकॉज उस पर टॉर्क लगता है जिसकी वजह से वो रोटेट होता है, और रोटेशन के पीछे का ये रीज़न है. बहुत ही सिंपल सा डेरिवेशन है, सिंपली आपको याद रखना है, प्लेस द चार्जेस, थिंक अबाउट द फोर्सेस ऑन द चार्ज, टेक द नेट फोर्स, देन फाइंड आउट द इंडिविजुअल टॉर्क, टेक द सम एंड गेट द आंसर, दैट्स इट. ठीक है बच्चा पार्टी, सो आई होप यू ऑल हैव लव द क्लास, एंड इसी तरह से वीडियो लेक्चर आपको मिलते रहेंगे बहुत जल्द. अब हम सेकेंड चैप्टर स्टार्ट करते हैं. सो खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, मुस्कुराहट के साथ फिजिक्स पढ़ते रहिए. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, टिल देन डू व्हाटएवर यू वांट टू डू मैन, बट डोंट ट्रबल योर मॉम, टेक केयर. Bye-bye.